गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आई होप आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। और देखिए मैं पराठा बना रही हूँ, बहुत ही लेट हो रहा है, बच्चों का टिफ़िन तैयार करना है तो फटाफट मैंने पराठा बना दिया और एक साइड में कुकर रखी हूँ और कुकर में मैं अभी तेल डाल रही हूँ। और ज़्यादा इसको मैं ग्रेवी तरीके से नहीं बनाने वाली हूँ क्योंकि बहुत ही कम समय है। और मेथी दाना डाल के देखिए मैंने अदरक, लहसुन, टमाटर, प्याज का पेस्ट एक ही साथ मिला दिया क्योंकि उतना मेरे पास वक्त ही नहीं है कि मैं चारों को अलग अलग भूनूँ और अलग से उसको ग्राइंड करूँ करके। तो फिलहाल अभी सभी मसाला एक साथ हो रहा है। और देखिए टमाटर अभी हमारा मसाला मैंने अभी ऐड नहीं किया, अभी मैंने मसाला टमाटर ही ऐड किया है। तो उसको भी थोड़ा सा मैं चला रही हूँ कि अदरक लहसुन वगैरह अच्छे से पक जाए दोस्तों। और क्या कहते हैं, आज थोड़ा सा लेट हो गया क्योंकि रात में लेट हो जा रहा है सोने में, मुझे वीडियो एडिट करते वगैरह में बहुत टाइम हो जाता है तो हो जाता है लेट। तो कोई बात नहीं। अभी देखिए मैंने मसाला लिया है, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला और छोले मसाला लिया है। तो मैंने इसका पेस्ट बना के अभी देखिए उसमें मैंने कुकर में इसको भी ऐड कर दिया है और अब उसे भी अच्छी तरीके से चला लेंगे। तो मैं बहुत ही झटपट में, आप लोग ये मत कहिएगा कि टेस्टी नहीं बने, स्वादिष्ट नहीं बने, मैंने बहुत झटपट में इसको तैयार किया है। कैसे भी मेरे बच्चों का टिफ़िन तैयार हो जाए और वो स्कूल लेके चले जाए। और मैंने ऑलरेडी चना बड़ा वाला चना और आलू नहीं किया, बॉईल करके रख दिया था। तो मैं अभी उसको कुकर में देखिए मैंने अब पहले आलू डाल दिया है, अब मैंने इसमें चना भी, बड़े वाले चने हैं ये, बड़े वाले चने भी मैंने ऐड कर दिए हैं इसमें और इसको फटाफट मैं चला रही हूँ। सुबह में बहुत ही वक्त कम मिलता है, मतलब जल्दी उठते हैं फ्रेंड्स, फिर भी लेट हो जाता है इन लोगों को नाश्ता वगैरह बनाना, नहलाना धुलाना, बहुत ही लेट हो जाता है। तो अभी कोई बात नहीं, तैयार तो हो जाती है हमारी टिफ़िन बच्चों की। रोज़ रोज़ आप लोग देखते हो, मैं आप लोगों से शेयर तो ज़रूर करती हूँ। और अब चलिए लो जी, नमक समक डाल देते हैं, नमक समक डाल देते हैं। बहुत ही जल्दबाजी में मैंने आज आप लोगों को डायरेक्ट भी बोल दिया, नमक समक डाल देते हैं। देखिए मैंने ऐसे अच्छी तरीके से चला लिया है अब, और थोड़ा सा तो पानी ऐड कर देती हूँ और झटपट से इसका कुकर हम बंद कर देंगे क्योंकि सिर्फ घड़ी में सिर्फ 10 मिनट बचे हैं और छोला हमारा रेडी नहीं हुआ है। तब हो रहा है छोला, यानी नवरात्रि में हम लोग छोटे वाले चने नहीं बनाते हैं, बड़ा वाला चना चल जाता है, बना देते हैं। और देखिए पराठा भी मैं अभी तेल लगा रही हूँ, जैसे भी समय होता है करती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मैं अकेले हूँ, बहुत दिक्कत हो जाती है। दिन भर तो आप लोग मुझे देखते हैं कि मैं क्या क्या करती रहती हूँ। फिलहाल खा कर नहीं जाते हैं तो मैं पराठा बना देती हूँ ना, तो चाय पराठा बहुत आसानी से, मतलब बहुत ही प्यार से खा लेते हैं। और सुबह सुबह मेरे बच्चे दूध पीना पसंद नहीं करते हैं, तो रात में भी लोग सो जाते हैं, कभी कभी नहीं पीते हैं। तो फिर देखिए कुकर ने सीटी मार दिया है और पराठा भी बन रहा है। साथों साथ मैंने दोनों तरफ से फटाफट फटाफट तैयार कर रही हूँ। तो देखिए पराठा मैंने इतने सारे बना लिए, बच्चों के टिफ़िन के लिए भी हो गए हैं और इन लोगों को चाय पराठा भी मैं दे देती हूँ। तो देखिए हमारा चने की, आलू और चने की सब्जी, अरे मेरे को नहीं पता, मेरे बच्चों को लेट हो रहा है, पहले उन लोग को लेके जाओ। मैंने बनाया नहीं इसे, तो बच्चों के टिफ़िन में झटपट तैयार कर रही हूँ क्योंकि 10, आप विश्वास नहीं करोगे दोस्तों, मैं 10 मिनट में मैंने इसको सीटी लगा के खोला है इसका ढक्कन। कोई बात नहीं, होता है मॉर्निंग में ऐसा होता है। और कैसे मॉर्निंग में उठे तो बहुत आलस भी आता है मुझे, पता नहीं क्यों। इसीलिए आज से मैं जल्दी रात में सोऊंगी और जल्दी उठूंगी सुबह सुबह। तो अब देखो आरू का आज सिविल ड्रेस है क्योंकि आज वेडनेसडे है, वेडनेसडे को आरू का सिविल ड्रेस होता है। और ऑलरेडी लेट हुए तो आरू कैसे भाग भाग कर जा रही है, आप लोग देखिए क्या। देखिए बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को, आगे आगे आप लोग मेरे ब्लॉग के एंड तक देखिएगा दोस्तों। अगर आप लोग को फुल एंजॉय करना है तो विदाउट स्किप मेरा फुल वॉच करिए वीडियो दोस्तों, तब आप लोग को पता चलेगा कि मैं दिन भर कैसे मैनेज करती हूँ। तो अभी फिलहाल ये स्कूल जा रही है, काटू की साइड में। तो दोस्तों मैंने बर्तन वगैरह धो लिया है और अभी देखिए मैंने बर्तन धो लिया है। सब मैं कुछ बर्तन इसमें रख देती हूँ, कुछ स्टैंड में रख देती हूँ। तो दोस्तों आप लोगों को तो पता ही है कि मेरे पास कोई स्टैंड नहीं है, कुछ नहीं है वीडियो बनाने के लिए। मैं ओनली मेरे पास साधारण सा 9 या 10,000 का मोबाइल है और मैं इसे किचन पे ही रख के बनाती हूँ। एक हाथ से अगर मैं काम करती तो एक हाथ से आप लोगों को दिखा, बाकी ये सब मैं दूसरे स्टैंड में लगा देती हूँ। पूरा अंधेरा हो चुका है
मुझे लग रहा है खतरनाक बारिश आने वाली है। आप सोच रहे होंगे कि कैमरा इतना हिल क्यों रहा है, तो मैं बता दूं कि मैंने स्केटिंग पहन रखा है अभी, इसीलिए कैमरा हिल रहा है इतना। देखिए हमारे यहाँ हरियाली बहुत है। गाइस कैसे हैं आप सभी? आप लोग सोच रहे होंगे मैं इतना हिल क्यों रहा हूँ, तो मैं बता दूं कि मैंने स्केटिंग पहन रखा है। मैंने स्केटिंग पहन रखा है इसलिए कैमरा इतना हिल रहा है। मैं आपको बता दूं यहाँ का मौसम बहुत अच्छा हुआ है। तो फिर बने रहिए तब तक ब्लॉग में। आगे का सीन आपको मैं बता नहीं पाऊँ। तो दोस्तों देखिए, मैं सोई थी तो अचानक से बारिश बरसने लगे, तो मैं 3:45 बज रहा है करीब में, तो मैं बहुत जल्दी जल्दी कपड़े उतार रही हूँ, क्योंकि बच्चों के स्कूल के यूनिफॉर्म वगैरह अगर भीग गए तो फिर सुबह पहन के जाना बहुत मुश्किल हो जाता है, और सूखता भी नहीं है फ्रेंड्स पंखे से, क्योंकि मतलब सुबह से धूप भी नहीं निकली ना, तो वो थोड़ा सा धूप निकल गया तो सूख भी जाता है, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं सूखते एकदम गीले वाले कपड़े। तो मैंने इनको अभी मैं उतार रही हूँ अभी इसको। तो कपड़े उतार लेने के बाद अभी फिर बच्चे अभी ट्यूशन के आएंगे तो फिर मैं उनको पढ़ाऊँगी, इसलिए। और देखिए आप लोगों को दिख भी रहा होगा कि एक दो बूंद बारिश के बूंदे देखिए गिर भी रहे हैं। तो देखिए हमारा यही है, हम यहाँ चंद्रपुर हमारा ऐसी है, गांव जैसा ही है, पर अभी हम यूपी में नहीं है, महाराष्ट्र में ही है। आप लोग सोच रहे हैं कि यूपी का है, यूपी का नहीं है, ये महाराष्ट्र में ही हम रहते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग ठीक होंगे और मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और देखिए मेरे हाथों में क्या है, सभी दवाई के राज इसमें छुपा हुआ है, तो आप लोग बताइएगा ये क्या है। ये है तुलसी जी का पत्ता, और हमारे गले में अभी बहुत खराश हो गई है, कार्तिक के भी गले में, तो हम जा रहे हैं अभी फ़िलहाल काढ़ा बनाने। तो तुलसी जी का पत्ता तो आप लोगों को पता ही है दोस्तों, हर रोग की ये दवा है। कफ हो गया, सिरप हो गया, बहुत से मतलब बहुत से काम दवाइयों के यूज में लिया जाता है, बहुत से काम में आते हैं तुलसी जी का पत्ता। तो अभी फिलहाल मैं इसको काढ़े में डाल रही हूँ, तो आप लोग देखना चाहते हैं मैं काढ़े में कैसे डाल रही हूँ। देखिए, ये देखिए, तो मैंने डाल दिया है, देखिए आप लोग। क्योंकि दोस्तों बारिश का मौसम है ना, कभी धूप निकल रही है कभी बारिश, तो बहुत ही सर्द गर्म हो जा रहा है, बहुत परेशान है। अब उतना बार बार दवा खाना तो हम नहीं जा सकते ना दोस्तों, थोड़ा क्या ज़्यादा ही हो जा रहा है, लेकिन अभी क्या करेंगे, प्रॉब्लम है हम लोग को थोड़ा सा। फिलहाल अभी मैं बच्चों को काढ़ा ही दे रही हूँ, क्योंकि आराध्या को और कार्तिक को, मुझे, मेरे तो पूरे मुँह ही पक गए हैं, पता नहीं क्यों। अभी फिलहाल मैं इसमें काली मिर्च कूट के डाल रही हूँ और अदरक भी ऐड कर देती हूँ। तो देखिए दोस्तों, अदरक को घिसने के लिए मैंने ये दोस्तों मैं बता देती हूँ क्यों मैं लड़खड़ा जा रही हूँ। मेरा जो जीभ वगैरह ना सब छाले निकल गए हैं, इसलिए बोलने में मैं ज़्यादा बोल नहीं पा रही हूँ, कि बहुत दर्द हो रहा है, तो इसलिए मैं लड़खड़ा जा रही हूँ, इसलिए प्लीज़ दोस्तों बुरा मत मानिएगा। मैं इस तरह से इसको इसलिए ले रही हूँ ना, क्योंकि इसका जो रस वगैरह सब निकलेगा, उसमें ऐड करेंगे ना गाढ़ा में, तो ये और फ़ायदा करता है हमको, बस इसलिए मैंने पूछा उछा नहीं है इसको। बनल रहे नहीं हरवाई मैया, बनल रहे ससुरवा, ऐसन वरवा दिया तुए मैया, सजल रहे सिनुरवा। बनल रहे नहीं हरवाई मैया, बनल रहे ससुरवा, बनल रहे नहीं हरवाई मैया, बनल रहे ससुरवा, ऐसन वरवा दिया तुए मैया,
ऐसन वरवा दिह तुए मैया सजल रहे से नूरवा नैहर में दिहलू भाई रे भतीजवा ससुरा में लहुरा देवरवा नैहर में दिहलू भाई रे भतीजवा ससुरा में लहुरा देवरवा ऐसन वरवा दिह तुए मैया सजल रहे से नूरवा ऐसन वरवा दिह तुए मैया सजल रहे से नूरवा। तो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा देवी गीत? मैंने सोचा कि नवरात्रि चल रही तो थोड़ा सा आप लोगों से एक छोटा सा देवी का भजन सुना देती हूँ। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लग रहा है हमारा देवी गीत। फिलहाल हमारी काढ़ा भी जल गई। दोस्तों जब मैं ब्लॉग बनाती हूँ ना, या तो कभी मेरी रोटी जल जाती है, सब्जी जल जाती है, आज तो काढ़ा ही जल गया, पूरा ही पचका हो जाता है यार। वैसे भी लोगों के कमेंट बहुत आते हैं कि अनीता जी लास्ट वाली रोटी जली हुई है, आप ही खाइएगा। फिर दोस्तों देखिए मेरा काढ़ा जल गया। ये देखिए दोस्तों, देखिए कितना काढ़ा बैठाई थी, इतना सा हो गया। मस्त काढ़ा जल गया। अब क्या करेंगे, लेकिन ब्लॉग तो बनाएंगे। रोटी जले, काढ़ा जले, सब्जी जले, भाई कुछ भी जले, काढ़ा नहीं, ब्लॉग तो जरूर बनाएंगे हम। दोस्तों देखो मैं आ गई हूँ क्या लेके, लौकी, और आज मैं बनाने वाली हूँ लौकी की सब्जी। मैंने एक सेल्फी लिया लौकी के साथ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने लौकी कट कर लिया है और इसको छौंका मारने के लिए मैंने जीरा ऐड किया है और लहसुन और मिर्ची ली है। अब मैं इसको छौंक देती हूँ। तो दोस्तों आज का ब्लॉग अगर पसंद आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।